अरे यहाँ पे तो बॉम्ब फिट है, मैंने बॉम्ब पे पैर रख दिया। अरे यहाँ तो बॉम्ब फिट है, मैंने बॉम्ब पे पैर रख दिया। बॉल तो ऐसे नहीं जैसे रोज का काम है इसका। इससे ज्यादा गम तो आदमी को तब होता है जब पता चलता है उसे पानी पूरी के रेट बढ़ चुके हैं। अरे इधर से तो दीपक आ रहा है। दीपक को देखो ऐसे चलते हुआ आ रहा है जिससे कि पापा की बारात चल रही हो। देखा आपने लापरवाही करना। अगर इसको पता चला तो मुझे बचाने आ जाएगा। दीपक एक सोल्जर है मगर ये तो अपने पापा की बारात में आया था। अरे ये तो इधर ही आया, कैसे भी करके इसको रोकना पड़ेगा। अंजू तू इधर क्या कर रही है? कुछ नहीं यार, बस पहरेदारी कर रही हूँ। क्या कहा, ये भी सोल्जर है? इसके पापा की शादी नहीं है क्या? अगर इसके बाप की शादी नहीं तो मेकअप लगा क्यों आई है? बस यही कुछ कारण है जिस कारण से कोई आदमी सोल्जर नहीं बनना चाहता है, क्योंकि आदमी रील में इतनी बार सोल्जर बन ही चुका है तो उसको आगे सोल्जर बनने की जरूरत नहीं पड़ती है। इसीलिए वीडियो को लाइक करें।